हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। ये अस्तित्व है, ये देखिए, ये अस्तित्व का दोस्त है और ये अस्तित्व है। अस्तित्व आज नंगू पुंगू घूम रहा है। अस्तित्व ने खूब सारी सुसु कर करके सारी पैंट गीली कर ली है, पूरा बेडशीट खराब कर रखा है। अब अभी जब ये सोएंगे तो मैं बेडशीट चेंज करूंगी, फिर ये सोएंगे उच पे, छाप छाप वाली बेडशीट पे ना। सो गए फिर। इस टाइम वायरल का टाइम चल रहा है, तो प्लीज़ आप लोग अपना अपना ध्यान रखिए। मुझे तो हो गया है और इस टाइम पे वायरल हो रहा है ना, तो बहुत ज़्यादा बॉडी पेन हो रहा है, जैसे बैक पेन, मसल पेन, ये सब बहुत ज़्यादा हो रहा है। इस वजह से मुझे ना ऐसा लग रहा है बोलने में भी बहुत ज़ोर पड़ रहा है। अस्तित्व इसी के साथ खेल रहे हैं। अस्तित्व ना आज अभी शाम को सो गए थे, तो सो के उठे तो उनको नींद नहीं आ रही, तो उनको लग रहा है चले घुमाएं। अब इनको ये नहीं पता कि चंडीगढ़ तो है नहीं कि इनको मैं कहीं भी उठा के ले जाऊंगी, बाहर घुमा के ले आऊंगी 10 बजे 11 बजे। तो अभी थोड़ा सा बाहर ले गई थी, बाहर लॉबी में पोर्च में लेके गई थी, थोड़ा घूम टहल के आ गए हैं ये। अभी थोड़ा ठीक है, नहीं तो अभी बहुत चिड़चिड़ कर रहा था। इसको नींद नहीं आ रही, इसको लग रहा है कि बाहर हमको ले चलो घुमाओ। इसकी घूमने की आदत बहुत ज़्यादा गंदी है। गंदी क्या है, खिलौना खेलता नहीं है या इतने बड़े हो गए हैं, बहुत खिलौने विलौने से नहीं खेले हैं। इतने काम से काम रखता है, बहुत चैं वाला बच्चा नहीं है मेरा। सीधा साधा बच्चा है। बस इन बर्तन वर्तन से खेलते हैं। आज ये देखिए, कान का ना नोच लिया है, तो रखा हुआ है मैंने, फेंक ना दे ये लड़का। इसको पता नहीं क्या मजा आता है, ये ऐसे आएगा, ऐसे कान वाला नोच लेगा मेरा, ऐसे आएगा पकड़ेगा, पहले ऐसे ऐसे करेगा, फिर इसे नोच के गिरा लेगा इयररिंग। अब उसको जो इसे खेल रहे थे टेडी से, वो गिर गया, अब मेरे पास आ रहा है। क्या हुआ, गिर गया क्या, गिर गया वो। इसकी बड़ी गंदी आदत हो गई, सब कुछ नीचे फेंक देता था। वहां था तो रेलिंग से नीचे फेंक देता है, तो यहाँ है बेड से नीचे फेंक देता है। ये रहे मुंडू मुंडू एकदम भागने फिराक मेरा। हमको नहीं बात बात करनी, हमको वीडियो वीडियो नहीं बनवाना है ये। लेते जा रहे हैं, लेते जा रहे हैं, क्या है। ओ क्या क्या होता है ये। ऊपू तुकु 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 गुची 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 गुची। अभी अस्तित्व तो ना चिड़चिड़ कर रहे थे, इसलिए मैंने वीडियो पॉज कर दिया था, अभी मैंने फिर प्ले किया है। ये ये रहा मेरा लड़का, ये रहा लड़का मेरा। ये अभी भी चिड़चिड़ कर रहा है। इसको ना अच्छा नहीं लग रहा, मजा नहीं आ रहा है इधर अभी। इसको अभी मजा नहीं आ रहा, इसको मजा नहीं आ रहा है। अस्तित्व तो क्या किया आज, बता दो सबको। अस्तित्व तो आज ऊपर गए थे सबसे, इनकी दादी गेहूं सुखा रही थी, उसको बटोरने गए थे अस्तित्व। अस्तित्व गेहूं बटोर के तब नीचे आए हैं, फिर गए हैं एकदम नीचे, फिर वहां अपनी मालिश कराए दादी छे। हाँ, नहीं कराए हो कि कराए हो, मालिश वालिश करा के तब फिर डायपर पहन के, पेंट वेंट पहन के, घूमे घूमे घूमे, और ये घूमे घूमे किए हैं, फिर सो भी गए हैं। क्या कर रहे हो उससे, तू बाय करोगे सबसे। सिर्फ ये बाय करना सीखे हैं अभी। आज पता है, आज मेरी जेठानी है, जिनको मैं दीदी बोलती हूँ, तो उन्होंने मम्मी का पैर छुआ। तो ये दूर से देख रहे थे, फिर ये भी आके पैर ऐसे मम्मी का पकड़ के बैठे थे। इनको पता ही नहीं कि पैर हाथ लगाना है, ऐसे ही कि ऐसे करना है। तो बस वो उसको पकड़ के ऐसे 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 हिला रहे थे। मैंने कहा चलो, बढ़िया संस्कार जा रहा है इनमें धीरे धीरे ना भैया। हाँ कह रहे और क्या, हटो, हमको करने दो, क्या फालतू फालतू बात करती रहती हो। हाँ बेटा, क्या दे दे, ये नहीं निकलेगा, उसमें फिक्स है। हाँ ये इनको इनकी शक्ल दिख, कौन है उधर, अरे अस्तित्व है क्या, ये ओ किची कर रहा है क्या लड़का। और अरे बाप रे, देख तुमको
अतु पुतु कुतु पुतु किए पड़े हैं उसी में। ओ ओ आज इसको भी थोड़ी खांसी आ रही है, पता नहीं क्यों। तो मौसम चेंज हो रहा है। सॉरी, मुझे नींद आ रही है, नींद आ रही है। तो अब मैं ना इसको लेके सुलाऊंगी, ये सोएगा नहीं, अभी शाम को सो गया था। अब ये सो जाए तो अच्छा रहेगा, नहीं तो बहुत दिक्कत करेगा ये लड़का। लड़का बहुत दिक्कत करेगा मेरा। हम्म। यार चलिए, बाकी वीडियो जल्दी जल्दी ठीक हो जाऊं पहले, उसके बाद मैं सही से वीडियो बनाऊं। सही से वीडियो नहीं बन पा रहा है ना, अब अपना मन ठीक नहीं रहता ना, तो फिर कुछ करने का मन नहीं करता। मेरे को बैक पेन वगैरह ज़्यादा हो रहा है, तो ऐसे ही वो ठीक हो जाएगा, देन मैं फिर कंटिन्यू नॉर्मल तरीके से वीडियोस बनाऊंगी। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखिए। बाय, टेक केयर, गुड नाइट। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। अस्तित्व लगे अपने काम में, अस्तित्व को कोई मतलब नहीं है। अस्तित्व। हाँ, बाय कर लो, बाय। से बाय, से बाय, बाय बाय, बाय बाय, नो बाय, से बाय। चाहिए नहीं करेंगे भाई, ये गंदे लड़के हैं, इनकी बटन बटन छप खुली जा रही है। बाय।